अरे बाप रे बाप, ये वो पागल छोटी बच्ची क्या अपने कर फोन रही के है? सामने चिकन को चिकन रखकर सामने कुछ मोबाइल ऐसा के करने सामने लगती है रखकर। जैसे मानो ये बच्ची चिकन ओह पर से चल चिकन रही पे आ है। गई। मतलब गजब भाई यार। क्या और अब गजब का दोस्तों, सूट ये है भाई। पापा की परी भी अपने फोन के देखो सामने अंडे की अंडे को तरह, देखो रखकर कुछ अंडे ऐसा क्या करने करती है। लगती है जैसे मानो ये लड़की ओ अंडे अंडे को सर अपने से सर फोड़ से रही है फोड़ भाई, रही है। क्या मतलब टैलेंट औसम है। यार। और अब दोस्तों, ये पागल लोग भी बिच्छू। अपने फोन के सामने बिच्छू को अब रखकर देखो कुछ क्या ऐसा होता करने है। लगते हैं जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। ओ पर उससे देखते हैं पहले भाई। यह वीडियो खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों का होता था तो आप लोग तो भर भर के लाइक करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो आई लोग लव अपने यू माँ मॉम की इज्जत डैड। नहीं करते वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये लोग फोन के सामने देखो कुछ ये उठ ऐसा के करने आता है लगते भाई हैं इधर। जैसे मानो ये लोग बिच्छू ओ से बच गजब रहे। मतलब भाई। अमेजिंग।